ओम साईं, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो चलिए, मौसम बदल रहा है इसलिए मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ ये ग्रीन टी, ये काढ़ा सुबह का। तो ये मैं काढ़ा बनाना बताऊंगी, जिससे अभी मौसम चेंज हो रहा है तो आपके बच्चे आप कोई बीमार नहीं पड़ेगा। ये काढ़ा पीने से हमें खांसी, जुकाम, सर्दी, ये बहुत सारे बीमारियों में काम आता है। अगर सुबह सुबह हम ये ग्रीन टी पीते हैं तो हमें आर्थराइटिस, हार्ट के मरीज को, शुगर, बहुत सारे बीमारी में काम आएगा। हमें सुबह का दूध वाली चाय, बाकी सब चाय छोड़ के हमें ये चाय पीनी चाहिए। थोड़ी सी शुरू में थोड़ी सी कड़वा लगेगी, लेकिन बाद में बहुत अच्छा लगता है। अगर बच्चे को कड़वा लगे तो थोड़ा सा इसमें हनी या गुड़ मिला कर दें। इसे सुबह सुबह बच्चों को भी आदत डाल दें, बच्चे पीने लगेंगे। तो चलिए मैं इसे बताती हूँ बनाने की विधि। तो ये देखिए, मैं 4 लोगों के लिए बना रही हूँ। तो इतना छोटा छोटा ये 1 अंगुल जैसा टुकड़ा है, ये गिलोय है, ये हमारा अदरक है, ये तो कुछ तुलसी पत्ते हैं। ये मैं 4 लोगों के लिए बना रही हूँ तो 4 लौंग ली हूँ, और ये 6-7 ये काली मिर्च है, और ये हमारा है दालचीनी। ये देखिए, इसे सबसे पहले हम इसे एक साथ सब मिलाकर कूट लेंगे। लगभग हमें 4 लोगों का है तो 1 लीटर से थोड़ा कम पानी हो, आधा लीटर से ज़्यादा हो। देखिए, इतना पानी में मैं इसे उबालूंगी, और थोड़ा सा बच जाए, 4 कप बच जाए तो मैं इसे बंद कर दूंगी। ये सुबह सुबह का हमारा ग्रीन टी है। सब हम इसमें डालकर ये खल में कूट लेंगे। देखिए, ये हमारा पानी गर्म हो रहा है। ये पानी थोड़ा सा गर्म हो जाता है तो इसमें ये मैं कूट ली हूँ, और इसमें मैं ये डाल दूँगी। तो ये देखिए, कितना अच्छा मेरा ये ग्रीन टी तैयार हो जाएगा। सुबह सुबह जिसको बेड टी लेने का आदत है वो ये सबसे पहले ले। ये सबसे खाली पेट वाला ये बहुत ही काढ़ा फायदा करता है। अगर आपको सुबह बहुत आप जल्दी में बनाने के टाइम नहीं है तो आप रात में ही इसे कूटकर इस तरह से भिंगा के रख दीजिएगा तो ये और फायदा करेगा। देखिए, ये हमारा, हम इसको कम फ्लेम पे रख देंगे तो ये हमारा धीरे धीरे 15-20 मिनट में तैयार हो जाएगा। तो चलिए, मैं जब ये तैयार हो जाएगा तो इसे दिखाऊंगा कितना अच्छा ये ग्रीन टी का कलर आया है। और ये जिसको साइनस है, बार बार जुकाम हो जाता है, जिसको बहुत पुराना खांसी है, अगर इसे लगातार पीते रहे ये 2-3 महीना तो उनको ये जड़ से ख़त्म हो जाएगा, कभी छींके नहीं आएगी। तो ये छींके, खांसी, जुकाम के लिए आप लेकिन इसे डेली पीना पड़ता है। तो ये डेली पिए, ये रामबाण के जैसा आपका काम करेगा। आप पी के देखिए, अगर यह आपको अच्छा लगे तो एक लाइक और शेयर और कमेंट तो बनता है, और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस तरह से किचन टिप्स में आपको मैं बहुत सारा आयुर्वेदिक उपाय भी बताऊंगी। मेरा ऑल टाइप का वीडियो आपके पास जाएगा। धन्यवाद। इसे आप जरूर आजमाएं।